हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू WildGraph। मैं आज सुसुनिया पहाड़ की ट्रैकिंग के लिए जा रही हूँ, जो बांकुड़ा डिस्ट्रिक्ट की सेकेंड हाईएस्ट हिल है। बांकुड़ा डिस्ट्रिक्ट में आता है, जिसकी हाइट अप्रोक्स 1470 फीट है। सुसुनिया पहाड़ इसकी एस्ट्रोलॉजी वैली के लिए बहुत ही फेमस है और यहाँ के लोग ये भी कहते हैं हिमालय से भी पुराना